हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। किचन रेसिपी हिंदी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं हूं नंदिनी। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम चल रहा है तो सर्दी की वजह से हमको या बच्चों को या फिर बड़े बुजुर्गों को घर में खांसी या जुकाम की शिकायत बहुत कॉमन है। ठंड की वजह से, इम्यूनिटी वीक होने की वजह से कभी ना कभी ये शिकायत आपको जरूर हो जाती है। बड़ों हो जाए या छोटे बच्चों को हो जाए तो बहुत ज्यादा मुसीबत होती है। इससे बचने के लिए फ्रेंड्स आज एक बेहतरीन सा काढ़ा मैं लेकर आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, एक काढ़ा है, कहने को तो काढ़ा है लेकिन पीने में बहुत ही स्वादिष्ट है। बच्चे भी आराम से इसको पी सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है उसको भी आप दे सकते हैं और एक बार के इस्तेमाल से ही आपको बहुत जल्दी फर्क मिलेगा। मैंने बचपन से इसको पिया है। मेरे घर में ये हमेशा किसी को भी कोई तकलीफ हो तो ये उसमें जरूर उपयोग में आता है और बहुत ट्राइड एंड टेस्टेड काढ़ा है। आप बेझिझक इसको ट्राई कर सकते हैं और एक बार में ही बहुत फर्क पड़ेगा। आपकी जुकाम, आपको कफ हो गया हो, छींके आ रही हो, लगातार नाक से पानी बह रहा हो, खांसी हो, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, सभी में आपको इसमें आराम जरूर मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इस काढ़े को कैसे बनाना है। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने एक पैन ले लिया है और लगभग 1 गिलास के आसपास मेरे पास पानी है, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। इसके अंदर फ्रेंड्स हमें जो सबसे पहले जो चीज़ डालनी है, जो सबसे इम्पोर्टेंट है, वो है फ्रेंड्स तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते ना सिर्फ बहुत अच्छे एक एंटीबायोटिक हैं, आपके कोई एलर्जी हो गई हो, जैसे छींकें आती हैं लगातार या नाक से पानी निकलता है, उसको भी ठीक करते हैं। कफ आपके अंदर सर्दी के मौसम में जमा हो गया है, उसके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल एक दवा की तरह काम करेगा। तो ये सबसे पहले ये 7 तुलसी के पत्ते मैंने लिए हैं, उनको अच्छे से वॉश कर दिया है। उसको मैं इस पानी में डाल दूंगी। इसको 1-2 मिनट तक हम गर्म होने देंगे। पानी थोड़ा सा बॉयल होने लगे तब तक हम इसको गर्म करेंगे। पानी अब हमारा थोड़ा सा गर्म हो गया है। फ्रेंड्स, इस पूरे काढ़े को बनाने के दौरान आपको आंच हमेशा धीमी ही रखनी होगी, यानी लो फ्लेम पर आपको इसको बनाना है। फ्रेंड्स, इसको लेने का जो तरीका है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा पर्टिकुलर है। तो ये जब काढ़ा बन जाएगा वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि कैसे आपको लेना है। अगर बच्चों को देना चाहते हैं तो कैसे आप दे सकते हैं और क्या क्या चीज़ें इसमें और डालूंगी, तो ये साथ साथ हम देखते रहेंगे। तो पानी हमारा जो है वो गर्म हो चुका है, अब बॉइलिंग पॉइंट पे आ गया है। इसके अंदर फ्रेंड्स मैं नेक्स्ट चीज़ डालती हूँ। इसके अंदर ये मैंने यहाँ पर काली मिर्च है मेरे पास, आप देख सकते हैं साबुत काली मिर्च मैंने ली है और 7 ही दाने लिए हैं, ध्यान दीजिए। 7 ही तुलसी के पत्ते मैंने यहाँ पर लिए हैं और 7 ही काली मिर्च के दाने मैंने यहाँ पर डाले हैं। इनको हल्का सा मैं एक चकले बेलन पे हल्का सा मैं इनको कूट लूंगी। ये मैंने काली मिर्च को हल्का सा दरदरा पीस लिया है, ज्यादा आपको पीसने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हल्का सा इसको पीस दीजिए ताकि जो इसका असर है वो अच्छे से इसमें हो जाए। अगर आपके पास बाई चांस साबुत काली मिर्च नहीं है तो आप पिसी हुई काली मिर्च ले सकते हैं। 1/3 टेबलस्पून 1 कप के लिए सफिशिएंट रहेगी, लेकिन अगर साबुत है तो आप वही यूज कीजिएगा, क्योंकि अगर आप पिसी हुई डालेंगे तो आपका जो काढ़ा है थोड़ा सा तीखा ज्यादा बनेगा। तो ये दोनों चीजें हमने डाल ली है। इसको भी 1-2 मिनट तक मैं इन दोनों चीजों को अच्छी तरह से धीमी आंच पर बॉईल होने दूंगी। इनको 2 मिनट हो चुके हैं बॉईल होते हुए। तो इसके अंदर जो थर्ड चीज मुझे यहाँ पर डालनी है वो है अदरक। अदरक को लंबे लंबे पीसेज में करने डाले हैं, थोड़ा सा मैंने इसको कूट लिया है, हल्का सा दबा दिया है ताकि इसका भी असर हो जाए। तो सारी मैं नहीं डालूंगी, ये 4 पीसेज इतनी सी अदरक ही मैं यहाँ पर डालूंगी। फ्रेंड्स, अगर आपको खांसी है, आपके गले में खराश की प्रॉब्लम है, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा एक एंटीबायोटिक है, एंटी एलर्जिक है, आपको किसी भी तरह की इन्फेक्शन हो गई है, उसमें ये तीनों ही चीज़ें बेहतरीन है और इनका कम्बिनेशन जब आप लेंगे तो आपको एक बार के लेने से ही बहुत हद तक फर्क पड़ जाएगा। तो इसको हम उबलने देंगे धीमी आंच पर। इसको तब तक उबलने देना है जब तक जो ये पानी है वो आधा ना हो जाए। एक चीज़ अभी हमें इसमें और डालनी है, वो मैं इसमें लास्ट में डालूंगी। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा काढ़ा जो है लगभग हाफ हो चुका है। इसका कलर किस तरह से आप देख सकते हैं चेंज हो गया है, जो तुलसी है उसकी वजह से, और जो काली मिर्च है उसकी असर तो इसमें आ गया है, रंगत भी उसमें आ गई। तो अब जो है वो लास्ट चीज हमने इसमें डालनी है, वो है फ्रेंड्स ये बताशे है मेरे पास, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। वो ये चीजें फ्रेंड्स ये इसके गुणों के लिए भी और इसके जो अदरक का, काली मिर्च का तीखापन है उसको कम करने के लिए हम इसमें ऐड करते हैं। बस इतना आपको अब इसको और पकाना है कि ये जो बताशे हैं वो अच्छी तरह से इसमें घुल जाए। फ्रेंड्स, ये सभी चीज़ें मिलकर बेहतरीन असर आपके खांसी में, कफ में, जुकाम में आपको देंगी। देखिए हमारे जो मिठास है वो भी इसमें घुल चुकी है। तो अब हमारा काढ़ा बनके तैयार है। गैस को मैं ऑफ कर देती हूँ। तो काढ़ा हमारा तैयार हो गया है, इसको मैं अच्छे से छान लूँगी। तो फ्रेंड्स, ये हमारा काढ़ा तैयार है। इसको जैसे मैंने आपको बताया, पीने का तरीका भी थोड़ा सा पर्टिकुलर है। आपको इसको दिन में नहीं पीना है, के समय जब आप सोने लगे, सोने से पहले आप इसको बेड पर बैठ के ही पीजिए,
गरम गरम आपको पीना है, सिप सिप करके पीजिएगा। और जो मैंने इसमें बतासे डाले हैं उनकी वजह से इसकी जो तीखापन है वो भी बहुत हद तक कम हो गया। पीने में भी बहुत स्वाद है, आप आराम से इसको पी सकते हैं। अब इसको सिप सिप करके पीजिए, गरम गरम पीजिए। पीने के बाद आप ऊपर मोटा कपड़ा लेके सो जाइए और सुबह उठते ही आपको इतना आराम मिलेगा। अगर आपको खांसी हो गई है, जुकाम है, नाक बह रहा है, चेस्ट में कंजेशन है, अगर लगातार छींकें आ रही हैं, उसमें तो एक बार के इस्तेमाल से ही आपको बहुत ही आराम मिलेगा। बच्चों को आप देना चाहते हैं, क्वांटिटी को कम कर दीजिए। 12-15 साल के बच्चे हैं तो हाफ कर दीजिए। अगर और भी छोटे बच्चे हैं उनको भी आप थोड़ी सी क्वांटिटी में दे सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है उसको भी ये आप काढ़ा आराम से पिला सकते हैं। थोड़ी सी चीनी ज़्यादा डाल दीजिए, थोड़ा सा इसको डाइल्यूट कर दीजिए ताकि बच्चा आराम से पी सके। हल्का कोसा गुनगुना करके उनको ज़रूर पिलाइए और पिलाकर उनको सुला दीजिए। फ्रेंड्स बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इंस्टेंट असर आपको करेगा। इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हैं मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।